Parambiculum Tiger Reserve is situated in Chittur Taluk of Palakkad district, Kerala, which has won the Earth Guardian Award. तो Earth Guardian Award जो Parambiculum Tiger Reserve, तो ये Parambiculum Tiger Reserve कहाँ पर है सिचुएटेड, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जामिनेशन में बनेंगे, तो ये केरला में है। वर्ल्ड पोलियो डे कब मनाया जाता है, इस टाइप का पूछेगा, या फिर उसका थीम क्या है वो भी पूछा जा सकता है। तो वर्ल्ड पोलियो डे 24 अक्टूबर को मनाया जाता है टू रेज अवेयरनेस फॉर पोलियो वैक्सीनेशन एंड इरेडिकेशन ऑफ पोलियो। बारबाडोस जो है उसने क्या, बारबाडोस जो एक कंट्री है वहाँ पर प्रेसिडेंट का चुनाव किया गया है फर्स्ट टाइम। तो सेंड्रा मैसन जो वहाँ के फर्स्ट टाइम हुआ है, तो एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है ये। तो फर्स्ट प्रेसिडेंट वहाँ के बने हैं सेंड्रा मैसन बारबाडोस के। तो ये पार्ट ऑफ एज अ पार्ट ऑफ इट्स प्लान टू बिकम अ रिपब्लिक नेशन एंड रिमूव ब्रिटेन्स क्वीन एलिजाबेथ सेकेंड एज इट्स हेड ऑफ स्टेट, जो मैसन। Ramnath Krishnan has been appointed as a new managing director and group chief executive CEO of रेटिंग एजेंसी इकरा। इकरा के बारे में आपने सुना है, जो कि एक रेटिंग एजेंसी है। तो रामनाथ कृष्णन जी को वहाँ के MD and CEO के रूप में चुना गया है। इसके पहले कौन थे, एन शिवराम।